जूनियर लैंड। प्लीज़ फॉलो एंड सब्सक्राइब। आज हम इसके पार्ट्स जोड़ेंगे। पहले हम इसकी बैक जोड़ेंगे, फिर हम टाई लगाएंगे और फिर हम सेकंड टाई लगाएंगे और अब हम इसके डोर लगाएंगे। 1 ओ ये क्यों नहीं लग रहा? ओह अच्छा, इसकी सीट लगेंगी। पहले हम सीट लगाते हैं। अब हम क्या लगाने वाले हैं? आई थिंक अब हम लगाएंगे लाइट्स। ओके, अब हम फ्रंट लाइट लगाएंगे। ओ ओ ओ ओ ओ ये क्यों नहीं लग रहा? इसको भी लगना चाहिए। ओके, लग जाओ, लग गया। अब हम इसका डोर लगाते हैं। ओ अभी भी कुछ रह गया। ओ नहीं, ये नहीं आएगा। अब हमें लगाना है, क्या लगाना है? ओ आई नो, यस, इसके ऊपर तो लगेगा। यस, दिस इज ओके। अब ये हमारा डोर लग गया और ये दूसरी विंडो भी लग गई। चलो, हमारी गाड़ी हो गई तैयार। वाह! ओके, अब पेट्रोल डलवाने की बारी है। अब हम इसको पेट्रोल डलवाते हैं। डल गया। वाओ, हुर्रे। ओके, अब हम चलते हैं अपनी राइड की तरफ और हम देखते हैं हमें रास्ते में कुछ मिलता है, कोई मरीज वगैरह के नहीं। सर में दर्द है तो स्ट्रेचर पे लेट जाओ। ओके, ओह वाओ, वेरी गुड, बी हैप्पी। आर यू फाइन? यस, वाओ। ओके, टाटा। ओके, अब हम चलते हैं आगे। अच्छा लगा हो तो लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब लाजमी करना। बाय बाय, टेक केयर।